एक दिन भीम की माँ रात में खाना बना रही होती है। तभी माँ को भीम के चिल्लाने की आवाज आती है। माँ जाके देखती है तो भीम मस्त खेल रहा होता है। भीम को सुलाने के लिए जाती है, लेकिन भीम माँ से बचकर भाग जाता है और माँ को पूरे घर में दौड़ा देता है। माँ को बहुत दौड़ाता है। उसके बाद भीम दीवार पर चढ़ जाता है और दीवार पे जाके सो जाता है। जैसे भीम की आंख लगती है वो सीधे नीचे गिरता है और उसकी माँ उसको पकड़ लेती है और जाके उसको बिस्तर पर सुला देती है। तभी भीम के पास एक चमकदार कीड़ा आता है। भीम को नींद से जगा देता है। वो कीड़ा उड़ते उड़ते खिड़की के पास जाता है, लेकिन वो खिड़की बंद होता है। भीम समझ जाता है कि कीड़े को बाहर जाना है। भीम खिड़की को खोल देता है। वो कीड़ा बाहर निकल जाता है और भीम को भी बोल के वहाँ से चला जाता है। भीमा भीम को उठाती है, उसको प्यार से सुला देती है। बिस्तर पे भी गहरी नींद में सो जाता है। चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो।